अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है? कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? खैरियत से हैं? गाइस, हमने अपने छोटे से कुछ परिंदे रखे हुए थे। उसमें से हमारी एक मुर्गी थी जो कि कुड़क हो गई। तो हमने उस मुर्गी के नीचे कुछ अंडे रखे हैं, जिसमें से कुछ अंडे शामू के हैं और कुछ हमारी घर की मुर्गियों के हैं। तो आज हम आपको चेक करना सिखाएंगे कि मुर्गी के अंडों में से ये कैसे चेक किया जाए कि क्या वो अंडे फर्टाइल हैं या अनफर्टाइल हैं, क्या उसके अंदर बच्चे बने हैं या नहीं बने। तो मेरे ख़्याल से हमें आज इस मुर्गी को बिठाए हुए 14 से 15 दिन हो गए हैं। तो आज हमें ये रिज़ल्ट पता लग जाएगा कि इस मुर्गी के जो हमने नीचे अंडे रखे थे, उन अंडों में से कितने अंडे फर्टाइल हैं और कितने अनफर्टाइल हैं। तो आइए हम देखते हैं और चेक करते हैं कि मुर्गी के अंडे कितने फर्टाइल हैं। तो गाइस, आखिरकार हम इस मुर्गी के पास आ गए हैं जो कि काफ़ी दिनों से अंडों को हेच कर रही है। तो अब हम इसके अंडे चेक करेंगे कि इसमें से कितने अंडे इसके फर्टाइल हैं और कितने अनफर्टाइल हैं। हाँ। अब हम इस मुर्गी को पहले अंडों पे से उठाएंगे और अब हम एक एक अंडा करके चेक करेंगे। अब हम वो करते हैं पहला अंडा। ये देखें, माशाल्लाह से फर्टाइल है ये है ऑस्ट्रेलियन शामू का एग। उसके बाद हम देखते हैं ये माशाल्लाह माशाल्लाह ये अंडा भी फर्टाइल है। और अगर आप देख रहे होंगे कि इनके ऊपर अल्फ़ाबेट लिखे हुए हैं। अल्फ़ाबेट लिखने का मतलब ये नहीं है कि किस नस्ल के बच्चे हैं। अल्फ़ाबेट लिखने का मकसद ये है कि ये जब मैं अंडे लेके आया था तो मेरे बच्चों ने इनके ऊपर अपने नाम के अल्फ़ाबेट लिख दिए थे। उन्होंने कहा था कि इस अंडे में से जो बच्चा निकलेगा वो हम लेंगे। तो ये देख रहे होंगे, इसके ऊपर आमना है, मेरी छोटी बेटी, उसने अपना नाम लिखा हुआ है ए। इसी तरह से मेरी बड़ी बेटी, उसका नाम हूर है, ये उसने अपना नाम लिखा हुआ है। तो ये अंडा भी माशाल्लाह से फर्टाइल है। उसके बाद आ जाते हैं जी रेयान, जो कि मेरा बेटा है, जो कि सबसे शरारती है। उसने अपना नाम लिखा था कि इस अंडे में से जो बच्चा निकलेगा, ये मैं इसका जो चिक्स निकलेगा वो मैं लूँगा। तो ये माशाल्लाह भी अंडा फर्टाइल है। इस तरह से और देखते हैं, ये अंडा भी फर्टाइल है। देखें, ये अंडा भी फर्टाइल है। ये देखें, ये अंडा भी फर्टाइल है। और ये अंडा भी, ये देखें, फर्टाइल है। तो नाज़रीन, हमारे माशाल्लाह से सारे अंडे फर्टाइल हैं और अब हम इस मुर्गी को दोबारा अंडों पे बिठाने लगेंगे। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि ये जुमेरात या जुमे तक इसके चिक्स निकलाएंगे और जब चिक्स निकलेंगे तो फिर हम आपको दिखाएंगे कि हमारे पास किस तरह के और किस कलर के बच्चे निकलेंगे। थैंक यू।